इस वीडियो को कितने सालों बाद मिले हैं हम, अब तो सबकी शादियां हो गई। ये तेरा पति क्या करता है? ये मेरे वाला तो इंजीनियर है। रात में भी उसकी बेगम ट्रेंडिंग तीन एक का मसाला ला बना कर। इस वीडियो ला तो रही, भाड़ू गजब मारे, तूने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी। जरूर करना। लो तुझे 3 एक का मसाला कहा था बनाने को, तो 1 का क्यों ली? मर्जी मेरी, क्यों है तेरी मर्जी, क्यों है तेरी मर्जी। और तेरा पति क्या करता है? ये मेरे वाला तो इंटरनेशनल सिंगर है। तुम दोनों की कितनी अच्छी जगह शादियां हुई, बहुत किस्मत वाली हो तुम तो। तू हमें छोड़, तू बता तेरा पति क्या करता है? एक कम तो मेरे वाला भी नहीं है। मेरे वाला गंदी डांस करने वालों को सब फॉलो करते हैं, लेकिन अल्लाह के नाम को कोई फॉलो नहीं करता।